जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं जाके एक और चीज़ ले आया हूँ नई वाली। तो फाइनली वो काफ़ी मुश्किल से मिली है, क्योंकि कल हम फीमेल रैबिट लेके आए, तो आज हम जो चीज़ लेके आए वो आपको मैं अभी दिखाता हूँ। तो पेयर पेयर लेके आ रहे हैं, क्योंकि आपको पता, मैंने कहा जल्द से जल्द अपने अपने जो पेयर है कंप्लीट करते हैं। आज जो है ना पैरेट के लिए फ़ीमेल भी ले आए हैं, वो भी अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये इस साइड पे देखें, वो उस साइड पे बैठा हुआ है बहुत ही प्यारा है, ग्रीन कलर का। वो देखें, ये हमें गिफ्ट मिला था। इस साइड पे जो बैठा हुआ है, ऊपर जो ग्रीन वाला है, देखें कितने कलर्स है। इसमें 3 से 4 कलर हैं। जब ये बच्चे वगैरह देंगे, मैंने मटकी वगैरह लगा दी है, मटकी भी लगा दी है, ताकि ये जल्द से जल्द अंडे वगैरह उतारें। इन्होंने आपस में जो है ना दोस्ती भी लगा लिया है, पेयर वगैरह लग गया, तो ये जल्द से जल्द अंडे वगैरह दे देंगे। और साथ में इनका भी पेयर कंप्लीट हो गया। और इस साइड पे देखें हमारे रैबिट्स, इन्होंने भी आपस में इनकी अच्छी से प्रॉपर जगह बनानी है। ये फीमेल हम कल लेके आए हैं, तो मैं इनको अच्छी डाइट दे रहा हूँ, दाना भी साथ में दे रहा हूँ, जो हम कबूतरों को डालते हैं। दाने भी ये खाते हैं, रोटी भी डालता हूँ, चारा डालता हूँ, सभी चीज़ें डालूँ। अच्छी डाइट देंगे ना, फिर ये जल्द से जल्द बच्चे देंगे। लेकिन कल लेके आए हैं, प्रॉपर अच्छी से जगह वगैरह बनाऊँगा, मटका वगैरह लगाएंगे, फिर उसके बाद जो है ना क्या करेंगे क्या करेंगे, बच्चे वगैरह लेंगे इनसे यार। और साथ में और इनकी भी मैंने जगह बना दी है कबूतरों की। ये इस साइड पे जो है ना, इनकी भी वो देखें उस साइड पे। तो काफ़ी कबूतरों ने बच्चे वगैरह निकाले थे, वो बड़े हो गए थे, उनको मैंने बाहर छोड़ दिया इनका। और ये इन्होंने अंडे देनी है। यहाँ पर ये देखें घास वगैरह इन्होंने इकट्ठा किया हुआ है, ये बहुत जल्द अंडे वगैरह उतार देंगे। और इस साइड पे हमारी डव्स आपने देखी ही होंगी। और इस साइड पे जो है ना इन्होंने अंडे दिए हुए हैं, कल तक इंशाल्लाह से इनके बच्चे निकल आएंगे। तो ये अंडों पे बैठा हुआ है, इनको मैं ज़्यादा तंग नहीं करता। कल तक मैंने देखा है, आज ये देखा था, इन्होंने अंडे वगैरह तो दिए हुए हैं। तो काफ़ी दिन गुजर गए हैं, मैंने क्या आज अंडों की देख लेता हूँ। मैंने आज मैंने ना अच्छे से अंडों को चेक किया है, अंडों में बच्चे वगैरह बने हुए थे, तो कल तक निकल आएंगे, कल तक इंशाल्लाह से निकल आएंगे। कल फिर आपको दिखाऊंगा, कल पहला बच्चा निकलना है। ये आज रात तक निकल आए। और साथ में इन्होंने, साथ वाले कबूतरों ने ना, ये देखें इन्होंने बच्चे वगैरह निकाले थे ना। इनका जो बच्चा है वो आपको कल के व्लॉग में बताऊंगा कहाँ गया। एक ही बच्चा निकला था, एक अंडा ख़राब, एक ही दिया था इन्होंने अंडा। तो इन्होंने फिर से 2 अंडे दे दिए। तो इनके मैं अंडे आपको दिखा ही देता हूँ। ये देखें, इन्होंने फ़ौरन से फिर से जो है ना अंडे उतार दिए। पेयर अलहदा से बंद करके रखेंगे ना, फिर इन्होंने अंडे देने हैं काफ़ी ज़्यादा, फिर ये अंडे काफ़ी ज़्यादा देते हैं। मैं रैबिट्स का भी एक पेयर लेके आया हूँ, और पैरट्स का भी। इन्होंने आपस में बस पेयर जो होता है ना एक, उनसे बच्चे लेना, अलहदा से एक केज के अंदर बंद कर दे, अच्छी डाइट दें। तो इन्होंने इतने ज़रा बच्चे निकालने हैं ना, तो सोच से ज़्यादा फिर तादाद बढ़ती रहती है। एक पेयर जो है ना अच्छे वाला हो। तो उस साइड पे हमारी मुर्गी बंद है चूज़ों वाली, उसी पे भी माशाल्लाह से हमारे यार। आज मैंने सारे दिन बड़े वाले चूज़ों को बाहर नहीं निकाला, छोटे वाले चूज़े बंद करके रखता हूँ, बड़े वाले चूज़े मैं बाहर निकाल देता हूँ। सर यार, इनको बाहर निकालती हूँ। ये देखें, अभी मैंने इनको बाहर निकाला किस तरह से, ये देखें खेली जा रहे हैं। तो अंदर से इस साइड पे ये देखें कबूतरों ने अंडे उतार दिए। ये कबूतर 2 अंडों पे बैठा हुआ है, और ये हम कबूतर कुछ नए लेके आए हैं। बस अलहदा से प्रॉपर एक अलहदा से जगह वगैरह बनानी है, जो अलहदा केजीज के वगैरह या मैं कह रहा हूँ अलहदा केजी वगैरह बनने हैं वो यार। बस अब फिर से इतनी गर्मी पड़ गई, इतनी ज़्यादा गर्मी। अब मैं क्या सोच रहा हूँ कि मेरा दिल नहीं कर रहा बनाने का। फिर देखते हैं, सभी कबूतर जो है ना अंडों पे आए हैं, फिर इंशाल्लाह से बस काम स्टार्ट करते हैं। साइड पे जो है ना काफ़ी ज़्यादा चूज़े शोर करी जा रहे हैं, तो इनको दाना वगैरह डालते हैं। ये देखें माशाल्लाह से काफ़ी बड़े हो गए हैं हमारे चूज़े। तो इनकी माँ अच्छी केयर कर रही है यार, इनको मैं बाहर नहीं निकाल सकता भाई साहब, फिर काफ़ी पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। फ़ौरन से दाना रखता हूँ इनको। दोस्तों अभी ना फीमेल जो है ना कबूतर ने अंडा दिया है मेरे सामने, अभी आपको मैं दिखा दिया हूँ। तो फ़ौरन से इसने अंडा दे दिया। मैं इसको तंग किए जा रहा था, वो देखे सामने। अभी मैंने आपको दिखाया, ये पेयर दिखाया। अभी मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। ये अंडा सामने पड़ा हुआ है, ये देखें कितना बड़ा था। इसने अभी फीमेल ने अंडा दिया है। देखें, मैंने आपको कहा था ये सभी अंडों पे आए हुए हैं। तो थोड़ी देर पहले
मैंने आपको दिखाया है, ये इन्होंने फ़ौरन से अंडा भी उतार दिया। अभी ये पेयर जो है ना अंडों पे आया हुआ है, इनको मैंने सोचा है कि ये इनके अंडे बाहर लिए जाएं, क्योंकि बाहर भी जो है ना एक पेयर ने अंडे दिए हुए हैं, बाकी सभी कबूतरों ने अंडे उतारे हुए हैं। तो सभी कबूतर जो है ना अंडों पे आए हुए हैं और बच्चे भी इन्होंने निकाले हुए हैं। बच्चे इनके बड़े बड़े हो गए हैं, वो देखे मैंने बाहर छोड़ दिए हैं। यार काफ़ी ज़्यादा कबूतर हो गया है, इनको बेचना पड़ेगा। और साथ में कोई नए वाला भी हम पकड़ लेते हैं दिन में एक बार। वो नए वाला आया हुआ है, आज पकड़ते हैं कोई। वो देखे सामने नए वाला उड़ी जा रहा है कोई वाइट कलर का, इसे पकड़ने की कोशिश भी करते हैं, देखते कोई पकड़ा जाता भी नहीं। 5 के करीब मैंने कबूतर जो हैं उड़ाए हुए हैं, तो देखते हैं कोई नए वाला पकड़ा जाता भी है कि नहीं। तो देखते हैं भाई, पकड़ा गया तो फिर आपको मैं दिखाऊंगा। तो काफ़ी ज़्यादा हमारे पास कबूतर तो हैं, साथ में हम काफ़ी कबूतर पकड़ भी लेते हैं। तो इनको चूज़ों को भी यार छोड़ कर ही जा रहे हैं। और साथ में मैं देख रहा था कि नए वाला, यार इनके नए वाले कबूतर को पकड़ने के चक्कर में जो है ना हमारा टाइम काफ़ी ज़्यादा ज़ाया होता है, फिर पकड़ना तो होता ही है। देखिए टूट पड़े हैं एकदम से। तो फ़िलहाल दोस्तों मैंने सभी काम कंप्लीट कर लिए हैं, लेकिन एक काम जो है ना हमारा रह गया, इन कबूतरों को बंद करने का। तो इन कबूतरों को बंद करना इतना ज़रा मुश्किल है, क्योंकि पकड़ के बंद करना है, क्योंकि बिल्ली पकड़ के लेके जा सकती है ना, इस केज के अंदर बंद करने हैं कुछ, और कुछ अंदर बंद करने हैं केज के अंदर। तो बाकी सभी काम हमारे कंप्लीट हो गए हैं। तो इनको बंद करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। बस आज के व्लॉग को हम यहीं पे एंड करते हैं। तो आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बस इनको जब मैं इनको बंद करने लगता हूँ ना, ये भाई उड़ जाते हैं यार, फिर मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम ज़ाया होता है। कभी मेरा दिल करता है इन सभी को बेच भी दूँ, और कभी मेरा दिल करता है इनको बाहर ही ना निकालूँ। मैं इसलिए बाहर निकाल देता हूँ ताकि ये खुश रहेंगे, तो उड़ेंगे, दाना वगैरह अपनी मर्ज़ी से खाएँगे। तो उड़ जाते हैं, काफ़ी दूर चले जाते हैं, दाना वगैरह खा के आती हैं, फिर कहाँ से, तो सारा दिन ही खुले रहते हैं बेचारे। तो इस साइड पे हमारा डॉग जो है ना, वो देखें वादे वगैरह निकाली जा रहा है, वो सामने बंधा हुआ है। इसकी भी प्रॉपर जगह बनानी है। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के अंदर, जो साथ साथ काम होंगे आपको पता चल ही जाएंगे। अल्लाह हाफिज़।